आज मेरा बर्थडे है ये। निशु तू ये क्या कर रही है? रात बहुत हो चुका है, अब तू सो जा। मम्मा कल मेरा बर्थडे है ये कल मेरा बर्थडे है ये। हाँ तो कल है ना, तो कल का कल देख लेंगे, अभी तो सो जा, रात बहुत हो चुकी है। आजा मैं तुझे बुलाती हूँ। सो जा मुन्नी सो जा, लाल पलंग में सो जा, हमारे घर में आएगी। मम्मा भूत भूत आ रहा है, भूत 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 कुछ भी नहीं है। सो जा मुन्ना सो जा, लाल पलंग ना सो जा, लाल पलंग में सो जा, हमारी